हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल MS ऑटो रिपेयर। दोस्तों, आज हमारे पास गाड़ी आई है रेंज रोवर। अभी हम इसका चेंज करेंगे बैटरी और आपको दिखाएंगे इसकी बैटरी कहाँ पे आती है और कैसे इसका बैटरी रिप्लेस करते हैं। तो हमारे वीडियो को लास्ट तक देखें और हमारा अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।